हेलो व्यूअर्स, आपका स्वागत है माय चैनल वर्ल्ड 240 मैग में। आज ये जो है एक मिक्सी आई हुई है महाराजा वाइट लाइन की। महाराजा वाइट लाइन की मिक्सी है इसमें, मगर मिक्सी में देखिए, आप देख रहे होंगे मिक्सी में, इस मिक्सी में कितना साउंड आ रहा है। व्यूअर्स, आप देख रहे होंगे मिक्सी का साउंड, देखिए इतना भयानक साउंड आ रहा है। चलिए इसको हम लोग ठीक करेंगे। मिक्सी में जो साउंड आ रहा है इसको ठीक करेंगे हम लोग। सबसे पहले ये कपलिंग हम ओपन कर लेंगे। सबसे पहले इसकी कपलिंग को ओपन कर लेंगे हम लोग, फिर इसके बैलेंस को ठीक करेंगे। अब ये कपलिंग हटा के, व्यूअर्स, इसकी कपलिंग हटा के अब इसको चलाएंगे हम। साउंड कम हो गया है, ये नॉन कपलिंग का साउंड है, मगर इसको जो है जिस तरह से टाइट कर दिया गया है, पहले हम इसकी सेटिंग करेंगे, उसके बाद हम कपलिंग की सेटिंग करेंगे। मोटा पेचकस लेंगे, ये देखिए चौड़ा वाला पेचकस लेंगे, तो इसको एक एक पेज को ओपन करते चले आएंगे। इसको वॉशर डाल दिए, देख लीजिए किस तरह से। इसकी हम तीनों रबड़े चेंज करेंगे, इसकी सेटिंग करेंगे, देखिए कितनी शानदार चलेगी फिर मिक्सी। अभी हम सामने देखिए इसको बनाते हैं तो बेहतरीन मिक्सी ये चलेगी। ये रबड़े ले ली, ये रबड़ हम हटाते रहेंगे कि न्यू रबड़ लगा के चलाएंगे। पेचिस व्यूअर्स, इसके कौन सा पेज लगा दिया देखिए मोटर में। ये जिसने पहले बनाई होगी उसने जो है मिक्सी में सब उल्टे सीधे पेज लगा दिए हैं, इसी के वजह से जो है ये मिक्सी जो है साउंड कर रही है। मिक्सी का पेज हम लगाएंगे, ये हमने इसका रबड़ ले लिया, ये पेज हम बदले थे। फिर हम इसकी कपलिंग इसकी बाद में लगाएंगे। अब हम ये लगाएंगे, निकाल लिया इसका, वॉशर निकाल लिया। अब व्यूअर देखिए, अब मिक्सी चलाएंगे, देखिए कितनी बेहतरीन चलेगी। ये देखिए, अब देखिए साउंड कितना कम हो गया है इसका। अब इसकी हम कपलिंग लगाएंगे।
कपलिंग टाइट करके फिर आपको इसको चला के दिखाएंगे। ये तो चूड़ी वाली इसकी देखते हैं कपलिंग। ये हमारे पास इसकी चूड़ी वाली कपलिंग है, इसको टाइट करते हैं चूड़ी वाली कपलिंग। देखिए चूड़ी वाली कपलिंग हमारी बैठ गई है। अब देखिए हम चलाएंगे मिक्सी को। व्यूअर्स हमारी मिक्सी का साउंड देखिए एकदम बेहतरीन हो गया है। देखिए इस तरह से जो मिक्सी साउंड करती है उसको हम मिक्सी के साउंड को इस तरह से हम रिपेयर कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।